अस्सलामुअलैकुम। रसोई दिल्ली में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मूली गोश्त। तो आप यही सोच रहे होंगे कि आपने मूली की भुजी भी खाई होगी, पराठे भी खाए होंगे, ये गोश्त में किस तरीके से बनेगी। आप यकीन माने, ये मूली गोश्त बहुत बेहतरीन होता है, खाने में बहुत टेस्टी होता है, बनाने में बहुत आसान होता है। आप जब इसको खाएंगे तो आप यही सोचेंगे आप मूली गोश्त नहीं, आप शलजम गोश्त खा रहे हैं, क्योंकि जो गर्मियों का मूली गोश्त होता है वो शलजम गोश्त का मुकाबला करता है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने कुकर रख लिया है। यहाँ पे हमने ये बड़े का गोश्त लिया है, तो ये अच्छे से धो के हमने एक छलनी में रख दिया था ताकि इसका पानी अच्छे से निकल जाए। तो यहाँ पे हम कुछ मसाले डालेंगे। 2 मीडियम साइज की प्याज है, आधी चम्मच ही कश्मीरी लाल मिर्च है, आधी चम्मच हल्दी है, 1 चम्मच रेगुलर वाली लाल मिर्च है, 1 चम्मच धनिया है, 1 चम्मच नमक है, 3 से 4 ये हमने हरी मिर्ची ली है। तो ये सारे हम मसाले गोश्त के अंदर इस तरीके से डाल देते हैं और इसको हम गोश्त को कच्चा ही भूनेंगे। हमें इसमें कोई सीटी नहीं लगानी है इसमें इस टाइम। तो यहाँ पे हम 2 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देते हैं और इसी में हम सरसों का तेल डालेंगे। ये कच्चा है, आपको भी कच्चा ही डालना है, इसकी स्मेल बिल्कुल नहीं आती है कच्चे तेल की। तो यहाँ पे हमने 200 ml के करीब ही सरसों का तेल लिया है। ये सब इसमें डाल के हम इसको भून लेते हैं। इसको 2 से 3 ही मिनट लगेंगे भूनने में, क्योंकि इसका पानी गोश्त का निकला हुआ है। बस इसको हम इस तरीके से चलाते हुए 2 से 3 मिनट के लिए भूनते हैं, क्योंकि इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा और हमें गलाना तो बिल्कुल नहीं है इस टाइम पे, क्योंकि हम सब्जियां इसमें इसी तरीके से ऐसे ही साथ में ही डालेंगे। सिर्फ हमें गोश्त इस टाइम पे जो इसके अंदर थोड़ा सा मॉइस्चर, जो पानी हल्का फुल्का सा है, वो हमें खत्म करना है। तो ये हमारा गोश्त 2 से 3 मिनट में अच्छे से भुन चुका है। अभी हमारी प्याज भी इसी तरीके से साबुत है। तो इसी टाइम पे हमने यहाँ पे 1 किलो मूली ली है। तो वो हमने उसके अभी तो सिर्फ ये पत्ते हैं जो हमने काट के धो लिए हैं। ये 1 किलो मूली के पत्ते हैं। मूली अभी हम डालेंगे थोड़ी देर बाद। तो यहाँ पे सारी हमने 1 किलो मूली इस टाइम डाल दी है। यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है गोश्त में, क्योंकि अगर हम इकट्ठी सब्जी डालेंगे तो वो कुकर भर जाएगा, इसीलिए हम थोड़ी थोड़ी सी डाल के अच्छे से मिला लेते हैं। तो यहाँ पे हमने 400 ग्राम ये पालक लिया है। मूली गोश्त के साथ पालक भी थोड़ा सा डाला जाता है, जैसे शलजम गोश्त में थोड़ा पालक डालते हैं, बस इसी हिसाब से हमें इसमें पालक डालना है। तो इसको भी हम थोड़ा मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि ये भी अच्छे से पालक और मूली अच्छे से मिक्स हो जाएगी, तो फिर हम इसमें मूली डालेंगे। तो यहाँ पे हमने 4 से 5 मूली लेके उनको ग्रेट कर लिया था। ग्रेट करके हमने इसका पानी बिल्कुल निचोड़ लिया है। आपको भी इसी तरीके से इसका पानी निचोड़ना है। अब जो मैंने इसमें 4 से 5 मूली डाली है वो मैं आगे आपको दिखाऊंगी, क्योंकि आपको ज्यादा बड़ी मूली नहीं डालनी है इसमें। तो ये इस तरीके से सब्जी में पानी इस तरीके से रिलीज हो चुका है। सब्जियों ने अच्छे से अपना पानी छोड़ दिया है। इस टाइम पे हम इसको ढक्कन बंद करके गलाएंगे 20 से 25 मिनट के लिए, और 5 मिनट के लिए हम इसके प्रेशर में ही छोड़ देंगे, मतलब पूरे 30 मिनट। तो बस इसको हम छोड़ते हैं 30 मिनट के लिए। तो इसको 30 मिनट हो चुके हैं, हम भी चेक कर लेते हैं, आपको भी दिखाते हैं कि किस तरीके की हमारी सब्जी गली हुई है। तो ये इस तरीके से हमारी सब्जी तो तैयार है, मगर जो मूली के पत्ते हैं उसमें जो डंडी होती है वो इस टाइम हमें थोड़ी थोड़ी सी मोटी मोटी दिखाई दे रही है, क्योंकि आप उसको कितना भी बारीक काटें वो मोटी ही कटती है। तो बस इस टाइम पे या तो आप चम्मच से मैश करें, या आपके पास रई या मथनी, आप जो भी कहते हो, उससे आप इसको मतलब मैश कर सकते हैं अच्छी तरीके से। तो मैं भी मथनी का ही यूज करूंगी। तो ये चम्मच हम निकाल देते हैं और हम इसको मथनी से इस तरीके से मैश करेंगे, मतलब इस तरीके से हमें इस सब्जी को घोटना है कि हमारी सब्जी सब्जी लगे, भुजी में लगे, क्योंकि भुजी इतनी अच्छी नहीं लगती है देखने में। मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है भुजी इस तरीके से देखने में। बाकी मुझे थोड़ी सी मैश हुई भी सब्जी ज्यादा पसंद है। तो बस इस तरीके से हम इसको अच्छे से मैश कर लेते हैं, बहुत ज्यादा भी नहीं करना है। तो ये बस इस तरीके से हमारी सब्जी अच्छे से मैश हो चुकी है। तो इसको हम
2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से इसकी भुनाई कर लेते हैं। जैसे जैसे हम इसकी भुनाई करेंगे तो ये और अच्छी सी मैश हो जाएगी, क्योंकि हमने काफी हद तक इसको मैश कर दिया है। तो बस इस तरीके से हम चलाते हुए इसको हम मैश करेंगे। इस टाइम पे अगर आपको मिर्ची हल्की लगे या नमक हल्का हो, इस टाइम आप चेक करके इसमें डाल सकते हैं। एक बार हम ये गोश्त भी चेक कर लेते हैं। तो ये बस इस तरीके से हमारा बिल्कुल सही है गोश्त। तो बस हम इसको अच्छे से हमने भून लिया है और इसमें ये ऑयल भी ऊपर आने लगा है। इसको अभी 3 ही मिनट हुए हैं, तो इस तरीके से ऑयल आपको दिखाई दे रहा होगा। बस ये हमारी भुनाई हो चुकी है, हमारी सब्जी तैयार है। हम डिश आउट करते हैं, दिखाते हैं। हमारा बेहतरीन सा मूली गोश्त बनके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन तैयार हुआ है। मैं आपको चेक भी करा देती हूँ, इसमें कोई भी आपको मूली या मूली की जो मतलब डंडी है वो आपको बिल्कुल दिखाई नहीं देगी। जो ग्रेट करके हमने डाली थी वो भी आपको बिल्कुल इस टाइम पे नहीं दिखाई देगी। ये हमारा बेहतरीन सा मूली गोश्त बना है। तो आप इस तरीके से इसको जरूर बना के देखें। एक बार गर्मी के मौसम में आप मूली गोश्त जरूर बनाएं, इंशाल्लाह आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि इस तरीके की मूली मैंने 5 डाली थी। अगर आपकी 1 किलो में 8 या 9 मूली हो तो आप सिर्फ 4 से 5 ही डालें। तो बस आपको अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, हमारी हौसला अफजाई करना। हम फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।